एक छोटे से गांव में गुड़िया नाम की एक नन्ही लड़की रहती थी। उसे हर सुबह आंगन में बैठकर पढ़ना बहुत अच्छा लगता था। उसी आंगन के पेड़ पर एक हरा सा तोता रहता था। वह रोज गुड़िया को पढ़ते हुए देखता और मीठी आवाज में बोलता, मेहनत करो, आगे बढ़ो। एक दिन गुड़िया उदास थी। उसने पढ़ाई छोड़ने का मन बना लिया था। तभी तोता उड़कर उसके पास आया और बोला, अगर तुम हार मान लोगी तो सपने कैसे पूरे होंगे। तोते की बात सुनकर गुड़िया मुस्कुरा दी। उसने फिर से किताब खोली और मन लगाकर पढ़ने लगी। कुछ